इस ट्रिक से मशरूम जल्दी पकेगा और टेस्ट नेक्स्ट लेवल होगा। मशरूम में थोड़ा सा सॉल्ट, मिर्ची और हल्दी डाल के थोड़ी देर रख दो। फिर कढ़ाई में हल्का सा फ्राई करके साइड में निकाल लो। मिक्सर में टमाटर, ग्रीन चिली, काजू और खड़े मसाले डाल के स्मूथ पेस्ट बना लो। अगर ऐसी इजी रेसिपीज चाहिए तो अभी फॉलो कर लो। सेम ऑयल में जीरा डालो, अनियन और जिंजर गार्लिक पेस्ट भूनो जब तक गोल्डन हो जाए। अब पेस्ट ऐड करो, बेसिक मसाले डालो और कुक करो। लास्ट में फ्राई मशरूम डालो, थोड़ी देर पकाओ और रेडी है टेस्टी मशरूम मसाला।